बुखार आ जाता है और वो क्या करते हैं, या तो फिर हॉस्पिटल दूर है, दवाइयाँ नहीं मिल रहा है, तो आप इलाज कराएं, हॉस्पिटल जाएं, लेकिन प्राथमिक उपचार घर पर है उसे आप करें। शुरुआती लक्षण प्रॉब्लम दिखने के बाद उसे तत्काल उपचार कर लेने से वो समस्या बढ़ता नहीं है। अब किसी को बुखार भी है, थोड़ा खांसी भी है, सर्दी भी है, अगर केवल बुखार ही है तो आप सबसे अच्छा उपाय है 7 तुलसी का पत्ता, बोलिए 7 तुलसी का पत्ता, 4 लौंग, 4 लौंग, 4 काली मिर्च, 4 काली मिर्च, जिसको बोलती भी बोलते हैं, तीनों को चूर कर 1 गिलास पानी में उबाल कर, मात्रा रहेगा 1 गिलास पानी, चाय की तरफ खूब उबाले, थोड़ा कम हो जाए आधा, फिर उसे छाने और गरम गरम बैठ कर पिए। पीने के बाद चादर या कंबल ओढ़ करके लेट जाए, 10 से 15 मिनट पसीना चलेगा और बुखार आपका धीरे धीरे खत्म हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये लाभ है। सुबह खाली पेट, फिर शाम खाली पेट करें और ये 2 से 3 दिन तक, बस पहला दिन में आधे बुखार कम हो जाएंगे। इसके अलावा और है गिलोय। गिलोय आपको बहुत सारी जगह मिल जाएंगी। गिलोय के लत्ती को टहनी 2-3 अंगुल काटें और उसे चूर कर पानी में उबालें और छान कर पिए। इससे भी बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी, गठिया दर्द, बहुत सारे प्रॉब्लम दूर होता है, हानि बिल्कुल नहीं करता है। सही है। गिलोय के बारे में भी बताएंगे। तो बुखार के लिए हो गया। Yes, तो sir. इस तरह से आप लोग इसका लाभ उठाएं, बहुत अच्छा।